दोस्तों ये है फॉसल स्पोर्ट्स, एक स्मार्ट वॉच जो इंडिया में लॉन्च हो चुका है। इस पर एमोलेड स्क्रीन का उपयोग किया गया है और ये स्मार्ट वॉच आपको तकरीबन 1 से 2 दिन का बैटरी लाइफ दे सकता है। वैसे तो ये प्रीमियम किस्म का स्मार्ट वॉच है, लेकिन अगर आप फॉसल ब्रांड को कंसिडर करें तो उसके हिसाब से इसका जो प्राइसिंग है काफ़ी बढ़िया है। वैसे इसका प्राइसिंग शुरू होता है 17,990 रुपये से। इस वीडियो में मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, आपको इस स्मार्ट वॉच के फीचर्स और परफॉर्मेंस के बारे में बताऊँगा, इसलिए देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गोगी और ये है फॉसल स्पोर्ट्स स्मार्ट वॉच और इस प्रकार की बॉक्स पैकिंग है। जो की स्पेसिफिकेशंस है वो बॉक्स के पीछे डिटेल्स में दिया हुआ है। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं और ये लीजिए, इस बॉक्स को मैं खोल देता हूं। तो बॉक्स के अंदर इस प्रकार से इस स्मार्ट वॉच को पैक किया हुआ है और आपको ये पूरा का पूरा जो भाग है इस प्रकार से बाहर निकालना है। ये है स्मार्ट वॉच और ये देखिए इस प्रकार से पैक किया हुआ है। बॉक्स में आपको ये मैग्नेटिक चार्जिंग डॉक भी मिलता है जिसका उपयोग करके आप इस स्मार्ट वॉच को चार्ज कर पाएंगे। और यहाँ पर कुछ बुकलेट्स हैं, इसे भी मैं बाहर निकाल देता हूँ। ये यूज़र मैनुअल है जिसमें आपको इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिल जाएगी और ये है वारंटी बुकलेट जिसमें वारंटी के बारे में जानकारी दी गई है। तो बस ये सारी चीज़ें हैं जो आपको बॉक्स के अंदर मिलेगी। सबसे पहले तो मैं आपको इस चार्जिंग डॉक के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पर अगर आप देखें तो 2 पॉइंट्स दिया हुआ है और अगर वॉच की तरफ आप ध्यान दें, जो वॉच का बेस है वहाँ पर, तो यहाँ पर भी देखिए ये पॉइंट है। तो बेसिकली आपको ये जो डॉक है इसे इस प्रकार से प्लेस करना है, ये देखिए, और फिर आप इसे चार्जिंग के लिए रख सकते हैं। ये मैग्नेटिक है, ऑटोमेटिकली चिपक जाता है। तो इस प्रकार का है स्मार्ट वॉच। इसकी बिल्ड और फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही प्रीमियम किस्म का लग रहा है। और जैसे ही मैंने इसे हाथों में उठाया तो सबसे पहली चीज़ जो मैंने महसूस की वो है इसका वज़न। ये काफ़ी हल्का है, इनफैक्ट बहुत ही हल्का है। देख सकते हैं कि मेटालिक फिनिशिंग के साथ में आता है और काफ़ी स्लिम भी है। नीचे से ये इस प्रकार का दिखता है। इसमें बिल्ट इन हार्ट रेट सेंसर भी दिया हुआ है और अगर आप इस भाग की तरफ ध्यान दें तो यहाँ पर 3 बटन्स दिया हुआ है, ये देखिए, ये और ये। और ये जो क्राउन है इसे घुमाते ही आप इस प्रकार से नेविगेशन भी कर सकते हैं। इनफैक्ट आप टच स्क्रीन का भी उपयोग कर सकते हैं और इस क्राउन का भी उपयोग कर सकते हैं। फॉसल स्पोर्ट स्मार्ट वॉच जो है ये 2 साइजेस में अवेलेबल है, 43 mm और 41 mm। इसका जो स्क्रीन है 1.19 इंचेस का है। ये राउंड एमोलेड स्क्रीन है, 328 पिक्सल्स रेजोल्यूशन के साथ में आता है। स्ट्रैप की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। अगर आप ये वॉच बॉडी देखें तो ऊपर ये एल्यूमिनियम रिंग का उपयोग किया गया है और नायलॉन केस है। स्पेसिफिकेशंस की अगर बात करें तो इसमें स्नैपड्रैगन वेयर 3100 प्रोसेसर का उपयोग किया गया है। वेयर ओएस रन कर रहा है जो गूगल पावर्ड है और 4GB स्टोरेज है, 512 MB मेमोरी है। इसमें बिल्ट इन NFC है, GPS है, वाईफाई है, ब्लूटूथ है और ये जो स्मार्ट वॉच है ये वाटर रेजिस्टेंट है, स्विम प्रूफ भी है। इसके साथ में आप स्विमिंग भी कर सकते हैं। बैटरी लाइफ की अगर बात करें तो आपको तकरीबन 1 दिन का बैटरी लाइफ आसानी से मिल जाएगा, लेकिन अगर आप लो पावर मोड का उपयोग करेंगे तो आपको तकरीबन 2 दिन तक का बैटरी लाइफ भी मिल सकता है। ये देखिए, मैंने वेयर ओएस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर दिया है और इस वॉच के साथ में पेयर कर लिया है। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि बहुत सारे वॉच फेसेस अवेलेबल है और बहुत ही एक्साइटिंग वॉच फेसेस अवेलेबल है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इनफैक्ट आप और भी वॉच फेसेस को इंस्टॉल कर सकते हैं क्योंकि ये स्मार्ट वॉच है, ये वो सारी चीज़ें कर सकता है जो एक स्मार्ट वॉच को करना चाहिए। जैसे कि नोटिफिकेशंस है, आप सेलेक्ट कर सकते हैं कौन से एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन आपको स्मार्ट वॉच पर चाहिए और जो नोटिफिकेशन है आप एक्चुअली पढ़ सकते हैं स्मार्ट वॉच पर। ये देखिए, मुझे कुछ नोटिफिकेशंस मिला हुआ है, आप एक्चुअली पढ़ सकते हैं। जब कभी आपको कोई कॉल आएगा तो इस स्मार्ट वॉच पर आपको नोटिफिकेशन दिख जाएगा, जो कॉलर है उसका नाम या फिर नंबर दिख जाएगा। लेकिन अगर आपको कॉलर के साथ में बात करना है तो आपको स्मार्टफोन का ही उपयोग करना पड़ेगा क्योंकि ये जो स्मार्ट वॉच है इसमें वैसे तो माइक्रोफोन दिया हुआ है लेकिन इसमें बिल्ट इन स्पीकर नहीं है। और क्योंकि इसमें माइक्रोफोन दिया हुआ है आप गूगल असिस्टेंट का उपयोग कर सकते हैं, मतलब कि वॉइस कमांड दे सकते हैं। उसके लिए आपको ये जो बटन है इसे प्रेस करके छोड़ना है, ये देखिए। तो अगर आपने वेयर ओएस स्मार्ट वॉचेस का उपयोग किया होगा तो यहाँ पर जो नेविगेशन सिस्टम है उसी प्रकार का है। इस बटन को प्रेस करना है और ये देखिए ये सारे मेनू ऑप्शंस अवेलेबल है, जैसे आपने दूसरे वेयर ओएस पावर्ड स्मार्ट वॉचेस पर देखा होगा। और अगर आपको वॉच फेस को चेंज करना है तो आपको इस प्रकार से प्रेस करके कुछ देर होल्ड करना है। ये देखिए, अब आप वॉच फेसेस को चेंज कर सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग वॉच फेसेस है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया। कुछ देर के बाद ये जो वॉच है ऑटोमेटिकली, ये देखिए, लो पावर सेविंग मोड में चले जाता है। लेकिन जब आप इस वॉच को थोड़ा सा ट्विस्ट करेंगे तो जो स्क्रीन है फिर से एक्टिव हो जाता है।
ये लीजिए, वॉच को मैंने पहन लिया है। इसमें 4 GB इंटरनल स्टोरेज स्पेस है। तो अगर आप चाहें आपके फेवरेट गाने को इस वॉच पर स्टोर कर सकते हैं और यहाँ से डायरेक्टली गाने को प्ले कर सकते हैं। ये एक स्मार्ट वॉच है जो आपके फिजिकल एक्टिविटीज़ को ट्रैक कर सकता है। और अगर एक्यूरेसी की बात करें तो ये आपको कंसिस्टेंट रिजल्ट्स देने वाला है। स्क्रीन की क्वालिटी वाकई में काफ़ी बढ़िया है और धूप में भी ये जो स्क्रीन है ईजिली विजिबल है। तो दोस्तों ये है फॉसल स्पोक और स्मार्ट वॉच जो इंडिया में लॉन्च हो चुका है और इसकी कीमत शुरू होती है 17,999 रुपए से। तो ये स्मार्ट वॉच आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से आप मुझे बता सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए।